I start my satsang from the beginning. When I came to India in 88, I had very severe asthma attacks. And I started going to many Babas and Gurus and Pandits, all in vain. Then I decided never to go back again to any Guru, any Baba, any Pandit. Then in 97, I had my worst asthma attack. Now, asthma attacks became a pattern every changing season in Delhi. I was hospitalized, I'd be in steroid injections, steroid tablets. And then in 97, when I had my attack, it was life-threatening. And the doctors had practically given up hope. They said, ye apni bachegi. So, but koi chamatkar tha us time bhi, ki main bach gayi. And 2 months later, this sangat says, to mere Guruji paas chal, wo Guruji aaye hai Punjab se. So I resisted and she insisted. And then finally I came. It was September 97. And it was Chota Mandir as we know it today. Guruji baithe the apni gaddi mein, trainers, shorts, t-shirt pehenke, very unlike a guru. And I just remember his aura when I saw him. He was so divine, so larger than life. He was glowing like the moon. And as I bowed to him, and he had this very benign smile on his face. So as I bowed to him, he just said, tu roz aaya kar, aur roz langar karna hai. Ayu teri dawai hai. So whatever we are served today, try not to negotiate on its size and portion. This is your medicine. So, but I didn't know it then. And the changing season came. I started going every day. I was sitting there with Guruji. And suddenly my asthma attack triggered. And I just said, Guruji, mujhe jaane dijiye, mujhe asthma ho raha hai. I was turning black and blue. I said, mujhe jaane dijiye. Kehte kidhar nahi jana, langar kar. I said, Guruji, mujhe saans nahi aa raha. Kehte steroids kha. I looked at the food and I said, these steroids nahi hai, Guruji. Ye aloo gobi, dal, roti. It looks so heavy. I said, main kuch nahi kha sakti hu. He said, theek hona ki nahi hona? I said, hona hai lekin steroids ke saath. Kehte jab tu baar juti utar diye na, te apne ek sunburst chhad ke aaya kar. And then I just cried, literally. Rona shuru kar diya. Khaya jabardasti. And jaise matha teka, I said, I'm not coming here again. Maine yahan kabhi nahi aana wapas. Guruji ne kaha, kal aa jaye. Tera asthma theek kita, ja aish kar kalyan kita. So, as I walked out, I realized where I was breathless, ekdam saans normal ho gaya. To ye tha pehla chamatkar. Aur pehli meher, pehli grace. Because Guruji says, chamatkar nu ite namaskar ho rahe aajkal. Par sabse bada chamatkar to yehi hai ki hum sab yahan baithe hain. गुरुजी के दरबार में गुरुजी के चरणों में इससे बड़ा चमत्कार क्या हो सकता है जब द वर्ल्ड इज सफरिंग हम पीस में बैठे हैं यहाँ पे जो प्रायोरिटीज इतनी बदल गई है हमारी कि मैं कल ही आई हूँ रात को और जैसे सोनिया संजय ने बोला वो मेरे संजय मेरा भाई बना हुआ है तो मैंने जैसे संजय को बोला कोई सत्संग है कहते हाँ कल है ना तो कहते लेकिन आप जाओगे क्योंकि अभी तो आए हो ऐसे हाँ जाएंगे सो ऐसे प्रायोरिटीज बदल गई है इंस्टेड ऑफ गोइंग फॉर मूवीज डिनर्स हम कहते सत्संग का है एक रस है जैसे गुरु जी कहते आया करो आनंद लो जो सत्संग का रस होता है वो अपनाओ और वो कैसे आते हैं बस आने से हाजिरी लगाने से कंसिस्टेंसी के साथ कंटिन्यूटी के साथ एक चीज बहुत बोलते थे कहते नीता मैं थोड़े वहम और अहम तो दूर करने आया मैं तो थोड़ा प्रैक्टिकल दिखाना है तेरा बन और ये प्रैक्टिकल है आप आओ शांति में बैठो बिल्कुल शांति में साइलेंस में बैठोगे तो उनकी आवाज सुनाई देगी आज बड़े मजेदार में हंस हंस के मैं रस्सी नहीं रुक रही थी क्योंकि गुरु जी बहुत फनी थे और आज भी बात करते हैं जैसे हम सारे ऑब्सेस्ड हो गए आज सोशल मीडिया से कोरोना वायरस का यही एक कॉन्वर्सेशन का टॉपिक बन गया तो गुरुजी ने बड़े क्लियरली आज मुझे बोला अपनी जो मतलब ह्यूमर में करो ना वायरस की गल करो ना वायरस की बात करो ना वायरस की बात तुम्हारे पास है गुरुजी का साथ तो इतना क्लियर था कि मैं सोनिया की शक्ल पे हंसती गई वो भी सोचे क्यों हंसी जा रही है क्योंकि मैंने कहा इतना क्लियर अब मेरे दिमाग में एक ऐसी पड़ती बात इम्पॉसिबल था ऑल्दो आई एम अ राइटर
आई एम अ पोएट पर ऐसे कभी नहीं होता कि गुरु जी ने ऐसे दिमाग में था, बस बस हो गया. पॉजिटिव सोचो, बिल्ड योर फेथ नॉट योर फियर. अपना फेथ बढ़ाओ, डर को ना बढ़ाओ. सो प्रैक्टिकल गुरु जी हर चीज दिखा रहे हैं, समझा रहे हैं. आते हो तो मन होए चंगा, तो नलके का पानी भी गंगा. मन साफ रखो बस, वहमों में रब नहीं है. तिलक लगाया नहीं लगाया, नीचे लगाया नहीं लगाया, गुरु जी तो हमारा भाव देखते हैं, प्यार देखते हैं. तो दैट इज इट. वो तो ये चीजों से दूर करने आए थे, हम उसी चीज में रिचुअलिस्टिक बन रहे हैं. बिकॉज हमारी एक आदत है, हम आदत से मजबूर है. तिलक नहीं लगाएंगे तो सत्संग पूरा नहीं हुआ, ये नहीं करेंगे तो वो सत्संग नहीं पूरा. पूरा तो तब होता है जब आप बैठते हो, कनेक्ट करते हो, प्यार करते हो, असली चीज मांग लेते हो. गुरु जी यूज्ड टू से मेरे को भीड़ता बड़ी आंगी है, संगत बड़ी काट हो गई है, तो संगत बनो. कहते थे जो मैं देना आया वो कोई नहीं मांगता, असली चीज मांग लो. एक दिन आया, मेरा अस्थमा जब ठीक हुआ तो काफी महीने बीत गए, तो गुरु जी ने मुझे कहा कि नीता मैं तेरा तेन नींबू की तरह जो छोड़े हैं, तेरा कल्याण किता, तेरा स्किन कैंसर ठीक किता, तो बाथरूम की बत्ती ना बंद किता कर, बाथरूम जाने तो पहले आईने को ना डरिया कर. सो व्हेन ही सेड दैट मैं एकदम शॉक्ड हो गई. मैंने गुरु जी को इतनी पर्सनल चीज कैसे पता है? तो गुरु जी कहते हैरान क्यों नहीं है, सस्ते बिच रब मिल गया ना, तो ना बैठ भी जाता है, गल्ला भी कर लेता है, खा भी लेना, तो पता ही मैं कौन है. और रब की ना कदर हुई है, तुसे समझते मेरी दुकान खुली हुई है, शॉपिंग लिस्ट लैन दो, गुरु जी यह ठीक कर दो, यह दे दो, वो दे दो. थोड़ी तो जो वर्ल्डली डिजायर्स है वो तो कभी खत्म ही नहीं होती है. कहते लेकिन आप रब से रब मांग लोगे, रब से भक्ति मांग लोगे, रब से प्यार मांग लोगे रब का, तो वो जो दुनिया की डिजायर्स भी है वो भी पूरी हो जाती है. वो पूरी होती है जो आपके लिए सही है, जो गलत है वो वैसे ही हटा देते हैं. कंपनी गलत हटा देते हैं आपकी लाइफ से, थॉट्स हटा देते हैं गलत. और आने से यही होता है. गुरु जी कहते थे ना हाजिरी लगाया करो, आया करो, उसका मतलब बहुत डीप है. क्योंकि आते आते आपके विचार बदल जाते हैं, हम बदल जाते हैं. हमारी अगर सोच बदलगी तो हम अपने आप बदलगे. सोच अच्छी हो गई तो हम भी अच्छी हो गए, सोच खराब है तो हम भी खराब है. शुरू तो सब सोच से होता है. तो गुरु जी कहते हैं बस आया करो, आने से हमारे कर्म अपने आप सफाई होती है और नए कर्म बनते हैं. जब हम कहते हैं गुरु जी के आने से हमारे रिश्ते ठीक हो गए, हमारे फाइनेंसिस ठीक हो गए, एक्चुअली क्या होता है, आने से हमारे कर्म सुधर रहे हैं, इसलिए रिश्ते ठीक हो गए हैं. क्योंकि पाठ करने से, रब का नाम लेने से अपने आप हमारे कर्म सुधर जाते हैं. तो वो बहुत जरूरी है कि जब आओ तो सच्ची मन से गुरु जी से मन लगा के बैठो. ये नहीं क्या मारे हैं गुरु जी. एक बार एक लेडी आई, मत्था टेकी 9 बजे, 7 से 9 होता था छोटे मंदिर में उन दिनों में, तो 7 से 9 बजे आ गई, बिल्कुल आई 9 बजे. तो गुरु जी कहते काट चूल्हा नहीं चलाना सी, आ गई खाना खान. तो मतलब इतना हंसाते थे. और फिर आ गई कांटी, मत्था टेक लिया, गुरु जी कहते 2 मिनट की ह्यूमिलिटी दिखाई है, उन्हें तो लड़के आई है सब दिन. तो गुरु जी को पता है हम किस भाव से आ रहे हैं गुरु जी के पास. आप भगवान को मतलब यू कॉन्ट मेक अ फूल आउट ऑफ गॉड. आप नहीं कह सकते घर में मैं कुछ और, सत्संग में कुछ और. दो रूप नहीं, एक रूप रखो. जो सत्संग में सीखते हो, जो गुरबानी से सीखते हो, वो ही अप्लाई करो घर जाके, तब आप सच्चे भक्त बनते हो. जो यहाँ सीखा सत्संग में आके वही लेके जाओ साथ. तो सत्संग आना एक चीज है, जो हम यहाँ से ले जाते हैं वो दूसरी चीज है, और वो ही असली चीज है. तो शब्द में आज तो सब कुछ ही था, यू नो. इसलिए कहते ना गुरु जी ने मुझे एक बार डांटा, कहते तो शब्द सुनती नहीं. मैं कहा गुरु जी मुझे समझ नहीं आती है. उन दिनों में बिल्कुल भी नहीं आती थी. मैं इंग्लैंड में जमी पली थी, इंडिया आई, मैं एक्सपोजर ही नहीं था कुर्बानी से. तो कहते समझ लो किसने किया, सिर्फ सुन लो किया. तो सुनिया कर, उदी वाइब्रेशंस तुम हील कर दिए, और सुनते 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 अपने आप समझ आ जाती है, कहीं ना कहीं समझ आ जाती है, और वो एसेंस फिर हम ग्रो करते हैं उससे. तो गुरु जी की जो वाणी है, वचन है, बहुत सिंपल है, प्रैक्टिकल है. आपको सिर्फ आना है, शब्द सुनने हैं, पूरा लंगर करना है, और किस चीज की आप दवाई खा रहे हो
आपको नहीं पता है किसके लिए खा रहे हो, वो भी नहीं आपको पता है। हम अपने बच्चों के लिए खा रहे हैं या अपने माँ बाप के लिए खा रहे हैं, किसके लिए खा रहे हैं? तभी कहते थे मैं तो ब्लेस करन आया तो लेने नहीं आती ब्लेसिंग। आजकल सब कीटो डाइट, इंटरमिटेंट डाइट सब पे है, तो कैलोरीज गिनते रहते हैं। ओ हलवा आ गया, ये हो गया 500 कैलोरीज, वो हो गया, गई मेरी डाइट। गुरु जी कहते थे जो लंगर होता है जब आप भोग लगा देते हो, वो सच में गुरु जी की मेहर इतनी होती है, वो दवाई बन जाती है और वही ऑर्गेनिक बन जाता है, वही पेस्टिसाइड फ्री हो जाता है और इतनी प्योरिटी होती है हमारे लंगर में, उससे से हमारे लाइफ का ग्लो शुरू होता है, तो सब कुछ सही हो जाता है, कर्म हमारे सुधर जाते हैं ये लंगर खाने से। तो ये लंगर का इतना भाव है, तो इतनी शक्ति है, तो उस भाव से लंगर खाइए। खाना जिस भाव से आप खाएंगे वैसे वो बन जाता है। अगर आप खाने के भाव से खा रहे हैं तो वो खाना है, अगर दवाई के भाव से खा रहे हैं तो वो दवाई है, वो आपके मन में है जो भी है। इसलिए कहते थे तो उसे डायरेक्ट कनेक्शन बनाओ रब के साथ, अपना सोल टू सोल कनेक्शन बनाओ। चाहे आपने उनमें कृष्णा देखना है, शिव जी देखने हैं, राम देखने हैं, शिरडी साईं बाबा देखने हैं, ज्योत तो एक ही है, लैंप्स अलग अलग है बट ज्योत तो एक ही है, तो इसलिए डजंट मैटर। गुरु जी कहते बस तुम याद करो रब को, वही बहुत है। हर वेला अमृत वेला, गुरु जी का ये था कहना कि इतने प्रैक्टिकल दिखाया है कि हर वेला अमृत वेला, जब जागो तभी सवेरा, तो इट डजंट मैटर, याद तो करो, चलते फिरते चाहे याद करो। मंत्र जाप जो उन्होंने दिया वो कहते मंत्र जाप कर दे जाओ, मन ही मन याद करो, चलते फिरते अपने काम करते हुए किचन के घर के ऑफिस के, बस याद करो रब को हर पल याद करो, तो तब आपको प्यार हो जाएगा रब से, नहीं तो नहीं हो सकता है। तो फिर मेरी जर्नी, गुरु जी जाने वाले तो कहते हैं अनीता तू वापस मैनचेस्टर चले जा, सत्संग शुरू करो थे और संगत जोड़, बहुत मतलब डिफिकल्ट टाइम्स आ रहे हैं आगे, बारिश हुई थी, डिवोर्स थी, डिप्रेशन की और कैंसर की, आगे जाके मैं पहले बोला था, तो मैं कहा गुरुजी ये तो इंडिया में होता नहीं, ये तो वहां होता है जहां से मैं आई हूँ वेस्ट से। कहते देखिए एक दिन आएगा घर घर की कहानी होनी है, बस करके संगत जोड़ो। और आज हमारे एक एक जो बैठे हैं यहाँ, एक ही रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी, सबको जोड़ो जोड़ो, गुरु जी के पास लिखे आओ। सबसे बड़ा ब्लेसिंग तो यही है कि हम संगत जोड़े, तो संगत जोड़ो, सत्संग करो और दिल से जुड़ो गुरु जी से। पहले सबसे पहले तो अपने वहम हटा दो, वहम अहम कहने मैं दूर करन आया, थोड़े वहमा जरत ढूंढ बचपन से ढूंढ रहे हैं हम, ये फास्ट नहीं रखेंगे तो ये हो जाएगा, हम ये नहीं करेंगे तो वो हो जाएगा, तो कहते प्रैक्टिकल चंगा इंसान बनो, तो मैं तुम्हें इन्नी ब्लेसिंग्स देना तुम मैं दे ही सकते हो। मुझे कहते हैं मेरा स्किन कैंसर ठीक किया, अस्थमा ठीक किया, पता नहीं क्या क्या ठीक किया, कहते तू तो मेरा देना ही नहीं दे सकती, बस एक अच्छा इंसान बनो, वो ही दे सकते हैं हम रब को, दैट्स इट। तो वो थोड़ी ना ये देखते हैं कि मुझे तिलक लगाया ही नहीं लगाया, या मेरे लिए फास्ट रखा कि नहीं रखा। फास्ट रखना है तो अपने एंगर से फास्ट रखो, अपने जितने हमारे नेगेटिव ट्रेट्स हैं उससे फास्ट रखो और प्रैक्टिकल बनो और प्यार करो बस गुरु जी से। गुरु जी के जाने के बाद, फिजिकली जाने के बाद, गुरु जी तो कहीं नहीं गए, यहीं बैठे हैं। गुरु जी कहते थे जितने जितने सत्संग होगा मैं आवाऊंगा, मैं तारांगा अपने संगत में, ये उन्होंने बोला था। और वो आज जैसे अंकल ने बोला है जिनका घर सचमुच बहुत एनर्जी थी, क्योंकि गुरु जी को सिंप्लिसिटी बहुत पसंद है, क्योंकि वो यही तो सिखाने आए थे हमें, सिंप्लिसिटी स्पिरिचुअलिटी, आपके वैल्यू सिस्टम ही आपकी स्पिरिचुअल जर्नी है। तो गुरु जी चले, जब चले गए फिजिकल छोड़ के, तो आई विल गो बैक टू इंग्लैंड, मैं इंग्लैंड गई, वहां सत्संग शुरू हुआ, पहले 5 जिले हुए, अब 250 है, लिवरपूल लंदन हर जगह, जैसे गुरुजी ने बोला जगह जगह मेरी जोत जलेगी, देखिए हर देश में, हर कॉन्टिनेंट में, हर टाउन में, एंड इट्स ट्रू एवरीवेयर देयर आर सत्संग्स नाउ वर्ल्ड ओवर बिकॉज इट्स द नीड ऑफ द आवर। एंड व्हेन ही लेफ्ट हिज बॉडी आई केम बैक टू इंडिया इन 2012 जस्ट टू विजिट, एंड जैसे गुरुजी ने कहा कि मैं जा रहा हूँ पर अपना गुरु परिवार छोड़ के जा रहा हूँ, गुरु परिवार
अपने परिवार को भी ज्यादा प्यार करेगा और काम आएगा. एंड इट्स ट्रू, ये तो सच्चाई है. जिनको हम जानते भी नहीं, एट फर्स्ट ग्लांस हम कहते हैं मैं जानती हूँ ये फैमिली है, तो कैसे हमारे बॉन्ड्स बनाते हैं जो पिछले जन्मों के बॉन्ड्स हैं. पर मैं बड़े मंदिर में थी, विजिट कर रही थी 2012 में, एंड 2012 में, एंड एक संगत ने बोला कि आप प्लीज रूटीन हेल्थ चेक करा लो, यू नीड टू गो टू द हॉस्पिटल. आई डिड, आई एम टेलिंग यू द लॉन्ग एंड शॉर्ट ऑफ इट. एंड इट हैपेंड दैट आई हैड कैंसर. सो ये गुरुजी के जाने के बाद, तो गुरुजी, किसी ने कहा कि आप लंगर करा करो बड़े मंदिर जाके, जितना लंगर कर सकते हो उतना करो, आपका ये जो सफरिंग है वो कम हो जाएगी. और वही हुई, मेरे दो ट्यूमर थे 2012 में, रेडिएशन भी हुई 32, लेकिन जितने साइड इफेक्ट्स होने चाहिए थे वो नहीं हुए, जितना पेन होना चाहिए था वो नहीं हुआ, क्योंकि गुरुजी ने इतनी शक्ति दे दी लंगर के थ्रू. एंड वो रिड्यूस कर दिया जो भी था. एंड देन 2014 अगेन आई वाज डायग्नोस्ड विद कैंसर. और फिर जब डॉक्टर ने कहा तुम्हें कीमो होगी, I stepped up on my faith. I went to as many sessions as I could at Langar as medicine. And when I went back to chemo, the doctor said there was no need for chemo. After moxibin, the tablet, that was enough for 6-7 years. To be honest, that was not enough. My medicine is this car is driving me. I'm convinced. Today I'm standing in front of you in this car. गुरुजी ने मुझे 98 में बोला, तो पिछले साल एस्ट्रोलॉजी को गई सी मैं, क्या हाँ जी गुरुजी गई सी. कहने उन्हें की क्या सी, मैंने कहा गुरुजी, कहने उन्हें क्या सी, तेरी कोई लाइफ नहीं है. उन्हें सच किया सी कि मैं तेरे नवी जिंदगी देती है, तो दस कौन नवी जिंदगी दे सकता है सवाए रब दे. ते मैं हत्था दे लकीरा मत्थे दे लकीरा तेरे स्टार्स बनोते हैं, एंड वही करते हैं हमारे सबके साथ. एक एक बंदा जो यहाँ बैठा है, जो संगत है गुरुजी की, सबके स्टार्स बदल देते हैं, हमारी किस्मत बदल देते हैं. He gives us a better life, a happier life. बस आपको विश्वास रखना है और आना है. बस आते रहिए, हाजिरी लगाते रहिए और गुरुजी से बस प्यार करते रहिए. घर में शब्द सुनिए, जितना भी आप उनसे प्यार करेंगे उससे हजार गुना वो करेंगे. जय गुरुजी.